बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो कस्टमर फीडबैक से रिलेटेड है। रमीज भाई इस्लामाबाद से अयाम सिमानी सीक्रेट्स थ्रू चिक्स लेकर गए थे, तो अपना रिव्यू शेयर कर रहे हैं। जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं किया, उन सबसे गुजारिश है चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आप सबको टाइमली मिल सके। अपना ऑर्डर प्री बुक करवाने के लिए नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, उस पर कांटेक्ट कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। ये जी आपने परेशान नहीं होना, ठीक है। ये सन बात हो रहा है, ठीक है। ये इनको जो है इनका सन बात चल रहा है इस टाइम। तो ये मैंने देखा था, चिक्स परचेज़ किए मैंने जैन भाई से, और जैन भाई जो हैं वो लाहौर में होते हैं, सीक्रेट चैनल वाले ना। तो वो मैंने चैनल से ही वीडियो देखी थी, तो मैंने जो है फिर इनसे रब्ता किया। फिर ये मैंने लाहौर जाके इनसे ये चिक्स लेके आया था मैं, अयाम सिमानी ब्लैक टंग के, और माशाल्लाह इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। ब्लैक मीट ही है। और हटो हटो हटो, ये देखें, अब ये सन बाथ लेने के चक्कर में ना एक दूसरे के ऊपर लेट ही गए हैं। क्वालिटी जो है इनकी, मैं आपको इसका ब्लैक टंग दिखाता हूँ। माशाल्लाह ये क्वालिटी है इसकी। ब्लैक टंग है, ये मीट भी माशाल्लाह ब्लैक है इनका। ये जी सन बाथ के बाद फौरी तौर पे आके पानी पी रहे हैं। अच्छा, तो मैंने असल में जो है ये मेरा शौक़ है, ठीक है। तो मैंने असल में रब्ता चेक किया ऑनलाइन ना, पहले मैं यूट्यूब पे देख रहा था कि मुझे जो है ना कोई बंदा मिल जाए जिससे अच्छी ब्रीड मिल जाए ना, कि जिस पे बंदा काम करे और शौक़ का मज़ा भी आए आपको। तो फिर मैंने ये सीक्रेट चैनल के नाम से है यूट्यूब पे ना, तो जैन भाई हैं असल में जो ये सारा देख रहे हैं। तो मैंने फिर उनसे रब्ता करके ये चिक्स मैंने जो है उनको ऑर्डर किए थे। तो असल में मैं फिर खुद ही लाहौर गया था, मैंने वहाँ से इनसे फिर ले लिए थे चिक्स, और इनको आज मेरे ख्याल से 5वां दिन है। और माशाल्लाह ये एक्टिव हैं सारे, सही जो है स्कोर कर रहे हैं अपना बॉडी वेट। लेंगे थोड़ा सा आपस में। मेरे अयाम सिमानी ब्लैक टंग के चिक्स। वैसे तो मैंने पोलाइट सक्सेस में काम किया था 2020 से 2022 तक, तो उसके बाद मैंने जो है क्लोज़ कर दिया था सेटअप। तो ये मैंने शौक़ के तौर पे जो है रखे हैं अपने पास चिक्स। सीक्रेट चैनल से मैंने परचेज़ किए हैं ये जैन भाई से। तो माशाल्लाह क्वालिटी अच्छी है, मैं तो मुतमिन हूँ क्वालिटी से। और ये उन्होंने तोहफ़तन जो है साथ में 1 मंथ का कहा था उन्हें, लेकिन उन्होंने मुझे थोड़े बड़े मुर्गे भी दिए हैं साथ में, ताकि जो है जब लेंग पे आए मुर्गियाँ तो उनका फर्टिलिटी रेट जो है वो ठीक रहे। तो माशाल्लाह अच्छी सोच थी उन्होंने, जैसा अपने लिए सोचा वैसे ही उन्होंने एक मुसलमान भाई के लिए भी सोचा है। तो अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। ये है माशाल्लाह जी मेरे पास सीक्रेट चैनल की ब्रीड। आपको एक और चिक पकड़, ये है जी माशाल्लाह।